हाँ फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ अमृता मिश्रा, दादी माँ। बहुत दिन बाद मेरे पास मैं आई हूँ मिलने दादी माँ से, क्योंकि आप जैसा कि सब जानते हैं कोविड का टाइम है, तो अम्मा ज़्यादा ट्रैवलिंग एकदम अम्मा को अलाउड नहीं है। तो अम्मा अभी रिसेंटली गांव में आई हैं, तो मैं उनसे मिलने गांव में आई हूँ। अम्मा, तो आप जैसा आप बता रही थी, खांसी से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए? खांसी हो जाती है तो लहसुन का आप बता। हाँ हाँ हाँ, तो लहसुन छील के हाँ हाँ को बारीक बारीक काट लेने का। हाँ हाँ काट और लेंगे। तवा या कढ़ाई जो भी धर दे मध्य आंच पर, वो गर्म होती रहे, फिर लहसुन डाल दें, चलाती रहे धीरे धीरे, एकदम कड़कड़ा हो जाए। अच्छा, कड़कड़ा हो हाँ, जाए तो एकदम। पीसने लायक हो जाए मिक्सी में। हाँ हाँ मिक्सी में पीस हाँ लेना। हाँ हाँ हाँ, पीस तो ले। हाँ, मिक्सी में पीसने लायक हो जाए, उसको रख दें, ठंडा हो जाए, हाँ हाँ उसको पीस लें। हाँ और हाँ शहद ले लें, हाँ, कटोरी में, हाँ, डब्बे में, जो भी, हाँ, शहद डाल दें कटोरी में। हाँ, हाँ, और उसको डाल के लहसुन का हाँ, पेस्ट पाउडर, हाँ, पाउडर, हाँ, हाँ, और उसी में खूब मिला लें। हाँ, मिक्स कर ले अच्छे हम से। मिक्स कर लें, हाँ खूब हाँ मिक्स। हाँ हाँ और फिर एक हाँ चम्मच, हाँ, ले ले तो हाँ, उसे। मतलब वो कटोरी भर का, थोड़ा ही थोड़ा, रोज का है ये। हाँ हाँ, मतलब रोज थोड़ा रोज थोड़ा का ले। थोड़ा, हाँ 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 हाँ, तो उससे क्या खांसी तुरंत ही रुक हाँ, जाती है। चुटकी भर ले लें लहसुन का पाउडर। हाँ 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 और शहद हाँ, अच्छा ले लें, हाँ, हाँ, और खूब फेंट के चाट लें हाँ, हाँ, सोते समय। हाँ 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 और फिर शाम को सवेरे, हाँ हाँ और ठीक होने लगे तो एक बार हाँ हाँ सोते, हाँ, और बिल्कुल खांसी एकदम अच्छा। नाम मेरी अपना हाँ हाँ आजमाइश वाली है। अच्छा। हाँ, तो मैं कर चुकी हूँ। जैसा कि अम्मा ने बताया, अगर आपको खांसी आए तो आप लहसुन छील लें कुछ कलियां, उसके बाद तावे पे उसे अच्छा आपको भून लें जब तक कि वो कड़क ना हो जाए। उसके बाद आप इसे हाँ, अच्छे से पाउडर बनने लायक ना हो जाए। पाउडर हो जाए, उसको पीस लें। फिर उसके बाद उसे 1 चम्मच या 2-3 चम्मच शहद में मिक्स कर लें, और 1/4 टीस्पून आप एक बार इसे ले सकते हैं। रात के सोते टाइम लें, फिर सुबह ले लें, और फिर आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपकी खांसी एकदम ठीक हो जाएगी, आपको राहत मिलेगी। ये घरेलू नुस्खा है जो अम्मा यूज़ करती हैं। से अम्मा, आप बता रही थी कि लौंग भी बहुत फायदेमंद होता है बहुत ज्यादा। खांसी में, तो क्या बहुत। उसको मतलब हमेशा ही अक्सर जब खांसी आए तो एक लौंग लेकर के? हाँ, ठीक ठीक खांसी आने लगती ना, हाँ तो एक तो लौंग डाले रहे, हाँ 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 चबाए ना, हाँ हाँ हाँ, वो बहुत ज्यादा फायदा करती है। अच्छा अच्छा। हाँ, इधर से उधर, इधर से घुमाते रहे मुंह में, और लिए रहे। तो उससे काफी हाँ, आराम दो, मिलेगा। हाँ, बिल्कुल आराम 2 दिन में। हाँ हाँ भाई अपना तो है ही है ये। हाँ हाँ, ये बहुत ही अचूक नुस्खा है। अम्मा इसे यूज़ करती है, और मैंने भी देखा, अगर आपको खांसी आए तो आप एक लौंग ले लीजिए, और आप जब तक मुंह में लौंग रहेगी तब तक आपको खांसी एकदम नहीं आएगी, खांसी तुरंत ही रुक जाती है। हाँ, तो अम्मा आप बता रही थी कि सांस फूलने में हाँ, हींग बहुत फायदेमंद बहुत होती है। ज्यादा। एक चुटकी हींग ले ले कटोरी में, हाँ हाँ उसमें शहद डाल दे अच्छा, वो तब, हाँ, 1 चम्मच। हाँ, 2 चम्मच हाँ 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 डाल दे, हाँ हाँ और खूब फेंट ले उसको, हाँ, मिक्स कर और ले। चाट ले, और पानी वानी नहीं पिए। अच्छा अच्छा। हाँ, हाँ, तो उससे सांस नहीं अरे फूलती। बहुत आराम है, आराम मिलता अपना है। हाँ आजमाई हुई है। हाँ, क्योंकि अम्मा की ज़्यादा एज है, तो अम्मा की अक्सर कहती हैं कि सांस फूलती है, ज़्यादा चल लेती हैं, तो अम्मा ये नुस्खा अपनाती हैं कि हींग थोड़ा सा लेके शहद में मिक्स करके उसे थोड़ा सा खा लेती हैं। तो अम्मा बताती हैं कि उससे उनको काफ़ी राहत मिलती है। ये सब अम्मा के छोटे छोटे घरेलू नुस्खे हैं जो अम्मा यूज़ करती हैं, तो उससे उनको काफ़ी राहत होती है।